उत्तर प्रदेश के देओरिया में वाक़ हज़रत शहीद अब्दुल गनी शाह बाबा की दरगाह को 3 बुलडोज़र्स के ज़रिए गिरा दिया गया। तो वहीं अदालत के अहकामात, एसडीएम कोर्ट के अहकामात के बाद हुकूमत ने ये कार्रवाई की है। तो वहीं यह दरगाह देओरिया गोरखपुर रोड रेलवे ओवरब्रिज के पास थी। वहीं इतवार 11 जनवरी 2026 को भारी पुलिस बंदोबस्त और नाकाबंदी के बाद इस दरगाह को 3 बुलडोज़र के ज़रिए गिरा दिया गया। तो वहीं बीजेपी से एमएलए शलभ त्रिपाठी, जो देवरिया सदर से एमएलए है, उन्होंने वजीर आला योगी आदित्यनाथ से कहा था कि सरकारी ज़मीन पर इस दरगाह को बनाया गया है, जिसके बाद हुकूमत ने कोर्ट के अहकामात पर कार्रवाई करते हुए ये कदम उठाया है। तो वहीं कोर्ट ने कहा था कि ये दरगाह सरकारी बंजर ज़मीन पर बनाई गई है। जय सलाम। हिंदू रश्मिनाथ सोलमड़ी त्रिपाठी जी जिंदाबाद। आपकी वजह से ये संभव हो पाया है। जय सलाम।